नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रूप सिंह कुशवाहा है और मैं आज एमपी बीजापुर का रहने वाला हूं और मुझे बेहद खुशी है इस बातों को बताते हुए। और आपको बता दूं, मैं एडब्ल्यूपीएल कंपनी का एक सिल्वर डायरेक्टर सेलर हूं और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी है, आज हम एक ऐसे शख्स से मिलने जा रहे हैं, ऐसे यूज़र से मिलने जा रहे हैं जिनको हमने पहली बार आगरा सिटी में ये प्रोडक्ट यूज़ कराए। तो आइए साथिये, सुनते हैं इनकी वाणी। अंकल जी नमस्कार। नमस्कार भैया, नमस्कार। अंकल जी आपका नाम क्या है? मेरा नाम बाबूलाल कुशवाहा है। जी अंकल जी, आप कहाँ के रहने वाले हो? मेरा ग्राम पैरा है। जी अंकल जी, तो आपको क्या परेशानी थी? मेरे को एक तो दम कर रही थी जी अंकल। और यहाँ दर्द होता था लीवर में। लीवर में? हाँ, खाना नहीं हजम होता था। जी। हाँ, और चलने में बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। जी, तो अंकल जी फिर आपने ये परेशानी दिखाई नहीं? हाँ, दिखाया ना मैंने। अच्छा, दिखाया। मैंने सौरभ दिखाया, जी। मुरैना भी गया, ग्वालियर गया। तो ग्वालियर करीबन 70-75 हज़ार रुपये में खर्च कर चुका हूँ। तो साथियों, देखा आपने, हमारे ये बुजुर्ग अंकल जी हैं, इन्होंने करीबन करीबन बहुत जगह कोशिश की और भला कोशिश करे क्यों नहीं, हर कोई करता है, बीमारी कौन रखना चाहता है, लेकिन इनको कहीं ना कहीं उन्हें पैथोलॉजी से इनको आराम ना मिला। तो अंकल जी फिर आपने लास्ट में क्या किया? लास्ट में जैसे मेरे छोटे भाई का छोटे भाई का लड़का है श्री राम। श्री राम जी। श्री राम ने मेरे लड़के संजय कुशवाहा को जोड़ा। इसमें हाँ, IPL AWPL में साथियों, इन्होंने ये AWPL का एक इम्यूनिटी डॉग और ये लीवोडॉग और ये पंच तुलसी, इन्होंने हमारे 3 प्रोडक्ट यूज़ करे और इन्होंने पहला कोर्स लेकर दूसरा कोर्स चल रहा है। तो पूछना चाहूँगा मैं इनसे कि इन्हें अभी कितना आराम है, बताइए अंकल जी। ये प्रोडक्ट मतलब चालू किए करीबन 1.5-2 महीने। साथियों, तो इनको 1.5-2 महीने में करीबन करीबन 50% आराम है और आज ये चल फिर रहे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा इस बात को सुनकर। धन्यवाद। और मैं अंकल जी पूछना चाहूँगा कि इस आपकी जो कफ खांसी की परेशानी थी, आपका और लोगों को क्या संदेह है, क्या ये यूज करना चाहिए? नहीं, बिल्कुल यूज करना चाहिए, क्योंकि मैं कफ और खांसी से परेशान था, सांस से परेशान था। तो मेरी सारी प्रॉब्लम में दूर हो चुकी है और मुझे कुछ जैसे खाना नहीं पचता था, खाना नहीं भाता था, तो उस हिसाब से मैं आराम से खाना भी मेरा बढ़ गया और लीवर का भी प्रॉब्लम है वो मतलब कम हो गया। ठीक है अंकल जी, तो कहने का मतलब ये हमारे प्रोडक्ट पूरी तरह से काम कर रहे हैं। हाँ, स्वच्छता से काम कर रहे हैं। बिल्कुल काम कर रहे हैं। अब मेरा जो है ये प्रोडक्ट ख़त्म होने को जा रहा है, तो ये मैं दोबारा मतलब मंगवाने की बहुत अच्छी बात अंकल जी कि आपको दोबारा कंटिन्यू चलाएं और चलाते रहें। थैंक यू STPS, थैंक यू संजीव सर, थैंक यू हमारे अपलाइन।